गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू पुणे गोट फार्म्स यूट्यूब चैनल। आज आपको हमारे फार्म के ओवरव्यू के बारे में बताएंगे, लेआउट के बारे में बताएंगे, फीड मैनेजमेंट के बारे में बताएंगे। ये हमारे फार्म का पॉन्ड है जिसमें अभी हम फिश फार्मिंग कर रहे हैं। तो लगभग 2000 टिलापिया नस्ल की मछली हमने यहाँ पे रखी हुई है। ये पहला लॉट है हमारा। देखते हैं कैसा ट्रायल एंड एरर पे काम चल रहा है। तो एक इंटीग्रेटेड फार्मिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे तो यहाँ पे इंटीग्रेटेड फार्मिंग हो रही है हमारे यहाँ पे फिश पॉन्ड है। ये हमारा शेड है। शेड के नीचे, शेड 6 फीट हाइट पे है, तो उसके नीचे हमने मुर्गियाँ रखी हुई हैं। तो हमने ये पिछले साल खड्डा लिया हुआ था, हम सिर्फ देख रहे थे पानी रहता है नहीं रहता है। तो पिछले साल पानी रह गया मई महीने तक, तो इसलिए इस पर हमने इसमें टिलापिया मछलियाँ छोड़ी है। ये मेरा फॉडर एरिया। तो मेथी घास, दसरथ घास, COFS 31 हमने लगाए हुए हैं। वो कॉर्नर पे हमने शेवगा लगाया हुआ है। ये हमारा घर है। आपको फॉडर के वीडियो हम वापस बताएंगे एंड में। तो ये सूखा चारा भी स्टोर करके रखा है हमने हमारे गायों के लिए। हमारे पास 5-6 गाय है। ये हमारा टैंक है, वाटर टैंक। ये हमारे फार्म के बैक एरिया की तरफ जा रहे हैं हम। ये बैक एरिया में हमने वापस सुबाबुल और शेवगा लगाए हुए हैं, तो आप देख सकते हैं। ये आगे थोड़ा लगाए हुए थे, बीज नहीं है, अगले साल फिर लगाएंगे बारिश में। ये देखिए, ये सारा फॉडर मैनेजमेंट का हमारा है। फॉडर सीड्स हमने यहाँ पे सोक करे हुए हैं, तो इसकी डिटेल वीडियो बनाता हूँ मैं। ये हमारे फार्म का एंट्रेंस है। यहाँ पर ये नीचे हम मुर्गियाँ रखते हैं। अभी काफ़ी सेल कर रहे हैं मुर्गियाँ, तो लोकल मार्केट में बिकते हैं। DPR और क्रॉस के नस्ल की है मुर्गियाँ। तो लगभग 80 मुर्गियाँ हैं अभी। 80 मुर्गियाँ हम लोग बेचते हैं। जैसे जैसे कस्टमर आता है वैसे बेचते। 350-400 रुपया पीस के हिसाब से बिकता है। यहाँ से जगह से गांव के लोग आके लेके जाते हैं। देख सकते हैं, ये पूरा है नीचे एनक्लोजर। 80-90 मुर्गियाँ हैं। रोज रेगुलरली हम लोग पूरा साल सेल करते हैं। बर्ड फ्लू का इतना कुछ इफेक्ट नहीं हुआ है।